हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर सागर आज आपको फिर एक नए रोग की जानकारी देंगे। दोस्तों, उस रोग का नाम है हिचकी आना। दोस्तों, ये बहुत बड़ी भयंकर बीमारी भी हो सकती है और हिचकी आने को अंग्रेजी में हिकअप कहते हैं। तो दोस्तों, आइए हिचकी आने के क्या कारण हैं। लोगों को ये उत्सुकता बनी रहती है कि हिचकी क्यों आती है। दोस्तों, नंबर 1 ध्यान से सुने। नंबर 1 पेट में कब्ज रहना। नंबर 2 पेट में कीड़े होना। नंबर 3 पेट में गैस बनना। नंबर 4 बहुत से लोग जल्दी हावड़ दूधों में जल्दी खाना खाते हैं और जल्दी पानी पीते हैं, वो हिचकी के कारण। नंबर 4 मसालेदार भोजन करना। नंबर 5 है शराब या नशा करना। नंबर 7 है, इन कारणों से भी आते 7वें विशेष ध्यान दें, गर्दन में किसी प्रकार की गांठ या ट्यूमर होना। और नंबर 8 है भूतपूर्व, यानी कि पहले कभी सिर में चोट लगी हो तो उनके भी हिचकियां आती हैं। दोस्तों, ये तो हैं हिचकी आने के कारण। तो दोस्तों, आइए अब ये बताते हैं कि हिचकी आने के उपचार क्या करें। ध्यान से सुने दोस्तों, हर जो नुस्खा होगा वो बढ़िया होगा, तो आप इसे ध्यान देते रहें। कि नंबर 1 ठंडे पानी से गरारे करें। नंबर 2 30 सेकंड या 20 सेकंड तक, जहाँ तक आप सांस रोक सकते हैं 30 सेकंड या 20 सेकंड तक सांस रोकें। जब आप दम घुटने को आए, तब लगे कि हमारा दम घुटने को है, तो तुरंत 1 घूंट पानी पी लें। दोस्तों, गारंटी के साथ हिचकी बंद हो जाएंगी। अगला नंबर है थोड़ी सी हींग खा लें, उससे भी हिचकी बंद हो जाएंगी। नंबर 4 है नींबू का टुकड़ा लें, चौथाई या आधा, उसे मुंह में डालकर चूसें। दोस्तों, उल्टी अवश्य बंद होगी। फिर 5वां नंबर है इलायची के दाने। इलायची के दानों को चबाएं, इससे भी हिचकी बंद हो जाएंगे। दोस्तों, ये जो फॉर्मूले बता रहा हूँ, ये दवाएं एक साथ नहीं करें, कोई भी एक प्रयोग कर लें, हिचकी तुरंत बंद हो जाएंगी। इलायची के दानों को चबाएं। अगला नंबर है नंबर 7 अपनी उंगलियों को दोनों कानों में डालकर जोर से दबाएं। और जब बिल्कुल कोई चीज़ सुनाई न दे, जब जोर से आप दबाएंगे तो बोगस तंत्रिकाएं होती हैं, वो उत्तेजित हो जाती हैं। इससे दोस्तों उल्टी बंद हो जाएंगी अवश्य। अगला नंबर है गहरी सांस लें। गहरी सांस लेकर धीरे धीरे छोड़ें, तो भी उल्टी बंद हो जाएंगी। अगला फिर 1 नंबर है कि 1 गिलास गुनगुने पानी में, यानी कि 1 गिलास पानी में उसके पुदीने के पत्ते डालें और नींबू का रस डालें, 1 चुटकी नमक डालकर उसे गुनगुना कर लें और उसे पी जाएं। दोस्तों, उल्टी 100% बंद हो जाएगी। और दोस्तों, अगर इनसे बंद नहीं होती हैं तो हम अंग्रेजी दवा बता रहे हैं, टैबलेट पेंसोटेक डी सुबह शाम खाली पेट खाना खाने से पहले लें, 1 दवा। नंबर 2 ओमेज 20 कैप्सूल सुबह शाम खाली पेट खाना खाने से 1 घंटे पहले खाली पेट 7 दिन तक लें। दोस्तों, उल्टी बंद हो जाएंगे। अगर इसके बाद, पहली बात तो यह है कि उल्टियाँ बंद हो जाए, अगर इसके बाद भी उल्टी बंद नहीं होती है तो किसी फिजिशियन से अच्छे से सलाह लें, तो आपको आराम मिल सकता है। और उम्मीद करता हूँ दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफ़ी। मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी, कमेंट बॉक्स में बताएं। और मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद। ओके।